पता नहीं कि उसके अंदर क्या आया है, बिकॉज हमने बहुत सारा मंगवाया था। फिर अभी 번쩍 세상을 흔들어 머리를 하얗게 띄운 채 시끄러운 감정을 태울래 벌벌벌 그때 난 네 갈증을 해소할 샴페인 셉셉 나를 들이켜 그래도 저 높이 내 바디 받들어 Want you to ring the alarm 세상에게 알려 내 이름에다 입 맞춰 Say la listen love me la listen love me Call me la listen love me la listen love me Oh 있잖아 attitude 뭐더 어쩌라고 The lightest in the room Just say la listen love me la listen love me। तो गाइस हमने मंगाया था अंजीर और ये हम 250 ग्राम का मंगवाया है। तो फ्रेंड्स समय में वो आएगा तो आप कमेंट बॉक्स में पार्ट 2 लिखना भूलिएगा नहीं एंड लाइक एंड सब्सक्राइब प्लीज और शेयर करना ना भूलिए। ओके थैंक यू।